Hi there. So it's been so long since I have posted, and with everything that's been going on, I was overwhelmed. I just don't want to, impose my feelings on you guys, but बहुत हो गया. I really want to talk about this and know your views on this. So I just want to ask you that is it just me or this typing process is taking way too long? मतलब सिर्फ टाइपिंग प्रोसेस ही नहीं, दिस जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम it's taking too long, like it has taken so many of our months. ठीक है, like let's go back. It was supposed to happen, the exam written one was supposed to be happening on like February, then it got postponed and then it was scheduled on April. then टाइपिंग का कितना लफड़ा था एंड बहुत मुश्किल से टाइपिंग लिस्ट आई एंड उसमें भी लाइक 300 पोस्ट के लिए दे हैव कॉल्ड लाइक एवरीबडी. मतलब JKSSB वांट्स कि सभी को बुलाया जाए, सभी को टाइपिंग सिखाई जाए, जो बच्चा बेचारा नहीं भी आएगा, क्योंकि आरती एंड इन्होंने लेने कितने हैं, इन्होंने 300 ही लेने हैं. ठीक है, और उसका भी पक्का नहीं है 300 का भी क्या सीन है. बट हाँ, इनको चाहिए कि हम सबको टाइपिंग सिखाएं एंड सभी टाइपिंग में एफिशिएंट हो जाएं. आई थिंक दे आर preparing us for the future junior assistant exam also. एंड उसके बाद दे डू नॉट वांट अस टू प्रिपेयर फॉर और नेक्स्ट एग्ज़ाम्स. ठीक है, क्योंकि वो निकाल नहीं रहे हैं, तो वो हमें थोड़ा कुछ एक होता है ना, दूसरा आइडिया नहीं देना चाहते, क्योंकि वो तो निकाल ही नहीं रहे हैं. बोल दिया हुआ है रिक्रूटमेंट, जो कि 2-3 साल पहले की रिक्रूटमेंट्स हैं, बट आ नहीं रही हैं. कैलेंडर में दे वॉज सपोज टू हैपन इन जून ओनली, जून जुलाई में सभी ख़त्म थे मेजर एग्ज़ाम्स, बट होने नहीं है. तो तभी they are prolonging this typing process. And let's talk about the rescheduling. भाई मुझे पहले ही नहीं पच रहा था ये चीज़, मुझे पहले ही नहीं खल रहा था कि जो जम्मू में लाइक कश्मीर में 24 जुलाई वॉज द लास्ट डेट एंड जम्मू में 24 अगस्त वॉज द लास्ट डेट. भाई मुझे पहले ही बड़ा गंदा लग रहा था ये चीज़, और अब 31 अगस्त. मतलब क्या चल रहा है ये. आई एम नॉट अगेंस्ट द रीशेड्यूलिंग, आई नो दैट इज़ अ जेन्युइन रीज़न, क्योंकि वेदर कंडीशंस आर लाइक प्रोन एरियाज आर देयर, पीपल आर सफरिंग एंड सबसे इम्पॉर्टेंट इज़ सेफ्टी, दैट इज़ द फॉरमोस्ट थिंग. तो वो ठीक है, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू गाइस कि ऐसा भी तो हो सकता था दैट द न्यू डेट्स दे कैन शेड्यूल इट इन बिटवीन दोज सैटरडे संडे ऑफ जो ये दे रहे हैं, वहाँ पे एडजस्ट कर सकते थे. चलो संडे नहीं तो सैटरडेज़ में एडजस्ट कर लेते हैं इफ़ दे वांटेड टू कि इस प्रोसेस को ख़त्म करके दूसरा कुछ प्रोसेस स्टार्ट करें. आई डोंट नो JKSSB के दिमाग में क्या चल रहा है. दे जस्ट वांट कि सभी बच्चे बहुत ज़्यादा अच्छे से टाइपिंग सीख लें और सभी को इनको जूनियर असिस्टेंट ही बनाना है. तो अच्छा, और ऑल्सो देयर आर थिंग्स कि जैसे है ना, मतलब कुछ कैंडिडेट्स दे आर टोटली फ्री, है ना, वो पूरा रफ़ा दफ़ा है उनका, जिन्होंने अच्छा कर लिया हुआ है मतलब टाइपिंग टेस्ट में, तो वो पूरे मतलब फ्री हैं एंड दे आर फोकसिंग ऑन अदर थिंग्स जो अपकमिंग एग्ज़ाम्स के लिए दे आर स्टडिंग. बट देयर आर सम कैंडिडेट्स हु आर वेटिंग, इवन जो जिन्होंने टेस्ट दे दिया हुआ, आई थिंक उनमें से भी कुछ ऐसे होंगे वो आर फीलिंग कि यार अगर हमें इतना टाइम मिलता तो लाइक हम भी कुछ अच्छा मतलब अपना कर लेते, है ना, बिकॉज वी हैव सीन दैट देयर वर सो मैनी रिग्रेट्स इन द टाइपिंग टेस्ट. तो उनको थोड़ा अनफेयर लग रहा होएगा. एंड लेट्स टॉक अबाउट दोज हु आर स्टिल वेटिंग फॉर द टाइपिंग टेस्ट. तो मैं अपना बता रही हूँ अपने पर्सपेक्टिव से. भाई मेरे से नहीं हो रही है पढ़ाई. ठीक है, यहाँ टाइपिंग हो रही है, यहाँ स्टडी करता है बंदा, यहाँ टाइपिंग. मतलब स्टार्टिंग में इट वॉज ओके, जब कुछ नहीं था, आई वॉज इन अ लर्निंग फेज़, तो बंदा ठीक है कि टाइपिंग कभी कभार करनी है. बट अभी द प्रेशर इज़ हाई कि यार टाइपिंग स्पीड भी लानी पड़ेगी या इम्प्रूव भी करना पड़ेगा. एंड स्टडी को इट्स लाइक वो सेकेंडरी ऑप्शन बन चुका है. अभी प्राइमरी इज़ टाइपिंग ओनली. बट
थिंग इज़ कि ना टाइपिंग भी इंक्रीज़ नहीं हो रही है। लाइक महीने हो गए हैं, आई एम स्टक एट दिस रेंज ओनली, लाइक प्लेट्यू हिट कर लिया हुआ है। आई डोंट नो व्हाट आई एम डूइंग, है ना। वरना 15 जुलाई से स्टार्ट हुआ था। आई वाज थिंकिंग कि यार एक महीने में एटलीस्ट मैं अपना 5 वर्ड्स पर मिनट तो इंक्रीज़ कर दूँगी, बट नहीं हो रहा। आई हैव ट्राइड एवरीथिंग एंड ऊपर से नोबडी टॉक्स अबाउट इट। मैंने देखा नोबडी, मतलब मैं ही एक कमज़ोर इंसान हूँ ऐसी, और किसी को नहीं होता, कोई बोलता ही नहीं है कि मेरी आर्म फटीग हो रही है। बिकॉज माई फिंगर्स आर परफेक्टली फाइन, माई रिस्ट आर परफेक्टली फाइन, बट भाई ये आर्म फटीग का क्या सीन है। मेरी अभी पहले थी, देन इट्स गॉन, एंड नाउ अगेन इट इज़ हैपनिंग। जैसे मेरा एग्ज़ाम पास आ रहा है, इट्स अगेन हैपनिंग। आई डोंट नो, कुछ नेटवर्क इशू हो चुका है मेरी आर्म को, एंड इट्स एक्चुअली डिक्रीजिंग माई एफिशिएंसी इन द टाइपिंग। तो आई रियली वॉन्ट टू हेयर फ्रॉम यू गाइज, ठीक है। आई डोंट वॉन्ट टू फील लेफ्ट अलोन, आई एम फीलिंग अलोन इन दिस। तो इफ़ यू आर ऑल्सो फेसिंग दिस, प्लीज़ लेट मी नो। और अगर आपका हुआ था और आपने ठीक कर लिया तो डू लेट मी नो, डू सजेस्ट मी व्हाट शैल आई डू, ठीक है। क्योंकि मैंने पॉस्चर चेंज करके देखा, मैंने सब कुछ करके देखा, इट इज़ हैपनिंग। So that's it, and I hope we'll meet on the next video. That's it. Bye bye.